एंड किचन में आपका स्वागत है। आज मैं आपको सर्दी से बचने के लिए एक काढ़ा बनाना सिखाऊंगी। इससे आप सर्दी खांसी जुकाम आपका 2 या 3 बार लेने में ही आपका ठीक हो जाएगा। ये काढ़ा आमतौर पर तो सभी लोगों को आता है घरों में, लेकिन जिन बहनों को नहीं आता उनको मैं सिखाऊंगी। ये काढ़ा बहुत ही लाभदायक होता है। इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं होता। आज मैं बनाना सिखाऊंगी। बच्चों से लेकर बड़ों तक कितना कितना आपको ये देना होता है ये भी बताऊंगी, कितनी डोज इसकी देनी होती है। ठीक है, स्टार्ट। आप 1 गिलास पानी इसमें डाल लीजिए, इसको बॉयल होने दीजिए। उसके बाद आपको स्टार्ट 1 गिलास काढ़ा बनाने के लिए इसमें आपको 5 से 6 काली मिर्च डालनी है, थोड़ी सी दालचीनी डालनी है, 2 लौंग डालनी है, स्टार्ट। आप इसमें इलायची डालिए, क्रश करके इसमें इलायची डालिए। थोड़ा सा आपको अदरक डालना है इसमें, इसको भी आप पीस लीजिए थोड़ा, डालना है। इन सभी चीज़ों को पकने दीजिए। अभी इसमें हम और डालना है इसमें 1 चम्मच अजवाइन डालना है आपको। एक चम्मच सौंफ डाल दीजिए इसमें। अभी आप इसको पकने दीजिए थोड़ी देर के लिए। देखिए दोस्तों, ये काढ़ा बहुत ही कड़वा होता है, कड़वा बनता है ऐसे। इसको बच्चे नहीं पी सकते। अगर आप इसको ऐसे भी पी सकते हो अगर पीना चाहो, नहीं तो आप इसमें थोड़ा गुड़ भी डाल सकते हो। मैं इसमें थोड़ा गुड़ डाल के ही दिखाऊंगी। इसको पकने दीजिए। अभी मैं आपको इसके लाभ बताती हूँ क्या होता है। काली मिर्च गले के लिए बहुत ही लाभदायक होती है, बहुत अच्छी होती है, क्योंकि इसमें एंटीबायोटिक होता है। लौंग भी गले के लिए अच्छे होता है, इसमें भी एंटीबायोटिक होता है। ये हमारी खांसी और बलगम को बाहर निकाल देता है खाने से। अजवाइन एंटीबायोटिक होता है और इन्फ्लेमेटरी होते हैं इसमें। यह बहुत ही जल्दी हमारी खांसी और जुकाम को बाहर निकाल देता है। अदरक भी एंटीबायोटिक होता है। अदरक से हमारे गले और छाती में जमी कफ बाहर निकल जाती है। गुड़ की तासीर भी गर्म होती है, इसलिए हमने इसमें गुड़ डाला है। और दालचीनी खांसी जुकाम और गले के लिए बहुत ही, गले में जिन लोगों के गले में दर्द होता है, बार बार छींकें आती हैं, उनके लिए ये सभी चीज़ें का काढ़ा बनाया हुआ बहुत ही लाभदायक रहेगा। अभी इसको पकने दीजिए जब तक ये फुल ग्लास हाफ न रह जाए। हमें इसे इतना पकाना है कि 4-5 मिनट में पक जाता है। और ये जब ये आधा रह जाए, आपको लगता है कि 1 गिलास से आधा रह गया है, तब इसकी गैस को आपको बंद करना है। बंद करके इसको छान लेना है। थोड़ा सा ठंडा होने दीजिए। आप इसे दिन में 2 या 3 बार ले सकते हो। 3 बार आप इसको ले सकते हो। मैं अभी आपको बताती हूँ कि इसे छोटे बच्चों को कितनी डोज देना है।
और बड़ों को आप कितना दे सकते हो। मैंने ये आधा गिलास लिया था पानी का, क्योंकि मैंने ये अकेले बंदे के लिए ही बनाया है, अभी के लिए बनाया है, इसलिए मैंने इसमें इतना गिलास पानी का डाला था। और ये हमारा हाफ रह गया बनकर। अब इस हाफ में से हम इसके 3 पार्ट कर सकते हैं। 3 पार्ट में हमें लेना है ये, एक ही साथ ही पूरा आधा गिलास नहीं लेना है, क्योंकि ये बहुत ही गर्म होता है। अगर आपको छोटे बच्चे को किसी को आपको देना है, देखिए अगर आपको ये बिल्कुल छोटे बच्चे को पिलाना है, 2 से 6 साल के बच्चे को पिलाना है, तो आप ये बिल्कुल छोटा स्पून है ये मेरे पास, ये आपको देना है। इसमें लगभग 2 से 2.5 ml आती है। ये आपको एक देना है छोटे बच्चे को। अगर आपको 5 साल से ऊपर वाले बच्चे को देना है, 6 साल से ऊपर वाले को, तो आप ये वाला जिसमें 5 ml आता है ये वाला 1 स्पून दीजिए। अगर आपको इससे भी बड़े को देना है, जैसे बड़ी एज वाले को, ओल्ड एज वाले को देना है, तो आपको क्या करना है, इसके 3 पार्ट बनाने हैं। इसके ये जो आपको मिला है, आपका जो सिरप बना है, इस सिरप के आपको 3 पार्ट बनाने हैं। और आप इसको 3 टाइम पिलाओगे तो ये बहुत ही आप आराम देगा आपको। 20-25 साल से ऊपर वाले इसको 3 पार्ट में पी सकते हैं। थैंक यू फॉर वाचिंग। आप हमारी अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो आप लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताइए आपको ये रेसिपी कैसी लगी। थैंक यू।